गाइस क्या कर लो और वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो गाइस आज मैं वैसे इतना ज़्यादा नहीं, बहुत दिनों बाद मैं भी आया हूँ इधर यूट्यूब वीडियो बनाने। यार थोड़ा सा सॉरी, वैसे मैं पहले तो कुछ पेपर थे, फिर हमारा वो असल में प्रॉब्लम था टावर का, डाटा टावर और ऐसा, तो फिर इस वजह से तो चलो गाइस कोई नहीं, आज फिर मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त सी वीडियो लाया हूँ। ये मतलब कि गेम के लिहाज से नहीं है और घाट थोड़ी बहुत है, लेकिन आप लाजमी देखना, और इस वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी करना। तो चलो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। तो गाइस मुझे 2-3 लोगों ने कहा भाई आपके पास कोई ऐसा ऐप या आपको पता है जिससे आप अच्छे अच्छे वॉलपेपर या ऐसा कुछ कर सकते हैं। तो यार मैंने उस देखकर आज वीडियो बनाना चाहा। मैंने कहा चलो आज बताते हैं। तो यार मैं बताता हूँ, काफ़ी लोगों को पता भी शायद हो, लेकिन जिनको नहीं पता उनके लिए ये है। तो वीडियो एंड तक लाजमी देखना और अच्छी लगी लाइक एंड सब्सक्राइब करना। तो अभी मैं आपको वो ऐप बता लगा, इसमें आप किसी वॉलपेपर से सिर्फ बहुत बहुत लो इसका है मेमोरी, और उसके बाद इसमें वॉलपेपर्स, रिंगटोन सब कुछ आ सकता है। रिंगटोन वॉलपेपर, वीडियो वॉलपेपर्स तक भी हो सकते हैं। तो ऐसे ऐसे होते हैं भाई, ऐसा लग रहा है भाई मैं आपको भाई माइंड ब्लोन, इतने माइंड भाई ऑसम होते हैं भाई, आप क्या करेंगे। अभी वैसे तरह लाइव पेपर 3 रिकॉर्ड ऐसे आप इधर जाएंगे तो लिखेंगे जेड, मेरा लिखा होगा जेड, आप लगेगा आ जाएगा जेड। तो आप इसे इंस्टॉल कर लेना। ये सिर्फ आप देख सकते हैं ओनली ऑन कितने एमबी की है, मिले आई थिंक कुछ 24 MB की है। हाँ, तो मैंने ये इंस्टॉल किया है। तो आप इधर आके जेड पे आ जाना। जेड, ये इधर मेरा ऐप डाउनलोड, वो कुछ दिखने में ऐसा होगा जैसे मैंने आपको दिखाया अभी। तो अभी ये ओपन हो रहा है। तो आप देख सकते हैं इधर कुछ ऑप्शंस आ गए हैं, वॉलपेपर, वीडियो वॉलपेपर्स, रिंगटोन्स, नोटिफिकेशन साउंड, मतलब कि मैसेजेस की भी दो ये आ सकते हैं। सेव और डाउनलोड सेटिंग में आपको देख सकते हैं। तो गाइस ये चेक करें क्या भाई, ओपी भाई ओपी। आप बस चेक करो क्या वॉलपेपर है इनके भाई। मैंने जैसे पहले आपको कहा था भाई, ये ओह भाई ये चेक करिए, ये डोंट टच माय फोन, काफी हॉरर सा बनाया मैंने। यार आपको दिखाता हूँ यार, एक तो ना एड में जीना आराम किया है। अच्छा अब मैं आपको ऐसे ही दिखाने जा रहा हूँ भाई, आप कहेंगे पता ही नहीं चल रहा यार ये है क्या। तो ये चेक करें, ये जो नोकिया बना हुआ है, अगर आप अगर आप इसे भेज रहे वॉलपेपर, आपको किसी पता ही नहीं चल रहा भाई ये क्या है। तो एक इसकी सारे नोकिया है, सारे नोकिया का है। ओ भाई साहब है, ये तो पहले मैं देख रहा हूँ वॉलपेपर अगर लगाओ तो मोबाइल की सीधी तरफ उल्टी साइड आ रही है। तो ओ ये चेक करो भाई, ये मतलब कि अब देखो मैं इसको ओपन करता हूँ ना एडजस्ट में जाकर। अब देखो अगर ये ना हो तो सही से पता ही नहीं चलता है, लग रहा है जैसे वो वाकई स्क्रीन टूटी और अंदर से नजर आ रहा है। तो यार इतना मस्ती नहीं चल, तो आपकी मर्जी। ये आईफोन 8 का है शायद, हाँ। तो ये आप देख सकते हैं, ये चेक करें, वाह जी वाह, नहीं लगते ही नहीं है वॉलपेपर। और ओ भाई ये जूते भी नहीं लाना जरूरत है। नो ओ यार, जैसे भाई मैंने इनको क्या कही, मैसेज आना बंद ही नहीं होते। तो यार ये क्या 2002 भाई इंडोनेशिया का कोई नोट है। ये चेक करो, ऐसी स्क्रीन टूटी भाई, ओपी बंदा कह रहे यार बंदा छोड़ दो यार। ऐसा मैं थोड़ा सा वैसे भी अब थोड़ा सा आहिस्ता हो रहा हूँ, इधर अजान हो रही है तो बहुत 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 आला आला इधर आता है, ऐसा लग रहा है ये भी वॉलपेपर लग रहा है जैसे स्क्रीन खराब हो गई। तो आप इसमें से कुछ भी, अच्छा आप ये रिस्पेक्ट आ गए, वाह वाह, आप इसमें से कुछ भी सर्च भी कर सकते हैं। आप मैंने सर्च करता हूँ, फारस करें, क्या सर्च करूँ यार। अच्छा चलो फ्री फायर, या चलो पबजी पिक्चर्स कर लेते हैं।
PUBG। अब तो अब आएगा ना मजा बीड़ू। ओ भाई ये क्या PUBG सर्च बार किया। अच्छा हाँ, अब आपके पास 3 ऑप्शन है। आप PUBG की वीडियो वॉलपेपर्स लगाना चाहोगे, रिंगटोन्स लगाना चाहते या नोटिफिकेशन साउंड। तो मैं फिलहाल वॉलपेपर आपको दिखाता हूँ। तो भाई ओ भाई वाह जी। इसमें से काफी आप पिक्चर्स कर सकते हैं। मैंने एक पुरानी वीडियो डाली थी असल में, मैं पता होगा आपको, कुछ टॉप गेम्स में, तो उसमें भी फिर मैंने ये इसी से कोई थोड़ी सी हेल्प ली थी। तो आप देख सकते हैं करैक्टर्स और ओपी मतलब कि वही बस बंदा देखते ही जाएगा, खत्म नहीं होना ऐसे ये वाली। अब मैं आपको रिंगटोन इसके साथ बस इसकी रिंगटोन यार ऊपर ऑप्शन आ रहा है तो उधर मैं चला गया हूँ। तो सो आप सुनना, ध्यान से सुनना। भाई एक तो ये है और वो भी यार ये सही पुरानी फील आ रही है ना PUBG की। ये अच्छा है यार और PUBG गेम तो ये तो वही आ रहा है टीम। तो भाई एक तो ये है, ठीक है। अब आपको नोटिफिकेशन सुना देता हूँ कि अगर मैसेज आए तो आप लगा सकते हो। ओ ये M24 या AWM से कोई एक थी। ओह ये अच्छा लड़की मैं लड़का लड़की को छेड़ा है। क्या ये तो AWM थी लिखा हुआ है। लेट्स गो बैड बॉय PUBG बॉय कोई था। ये इसको तो बहुत जल्दी है। तो यार ये हो गया। अब आ गया वीडियो वॉलपेपर। ये तो भाई ऑसम होने वाला है। अब ये AWM, हाँ AWM इसको चेक करते हैं। वीडियो चल पड़ी वेरीफाई करें। वो चेक करो ये चेक करते हैं। ये इसकी ये यार ये सारी घूम रही है। ये तो याद है वो पुरानी वाली सादी स्नाइपर वेक्टर डबल वेक्टर। आप कभी भी डबल वेक्टर फ्री फायर खेलिए तो आपने यूज की होगी, बड़ी बहुत ओपी है। ओपी यार ये अच्छा यार छोड़ो। तो यार ये चेक करते हैं भाई। ओ भाई ये तो ईगल, ये तो लग रहा है जैसे अभी मोबाइल चीर के ना, जैसे वो वॉलपेपर ऐसे करके ना वो इसने हमें अंदर से खा जाना है, शू करके आ जाना है। ओ भाई इसको क्या हुआ, इसके कानों से धुआं निकल रहा है यार, ये क्या, ये तो मेरे समझ से बाहर है। ये चेक करते हैं शायद। अच्छा वो मूव कर रहा है। ओहो ये लगता है कुछ हॉरिबल होने वाला है। अच्छा स्क्रीन मूव कर रही है यार। नहीं मजा नहीं आया यार। एक तो ऐड, अच्छा छोड़ो। तो मैंने आपको ये बता दिया। तो यार आज के लिए मैं कहता हूँ इतना ही। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और अगर ये वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। इस वीडियो पे अभी नए सब्सक्राइबर हैं तो मैं इतना एम नहीं करता। इस पे 500 लाइक्स का एम करते हैं। तो यार ठीक है, अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और बस अल्लाह हाफिज़।